अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आप देखें पिताजी के यूट्यूब चैनल और मैं हूँ फिदा हुसैन मेरे काफ़ी सारे दोस्त मेरे भाई परेशान हैं और उनके बार बार सवाल डिफरेंट किस्म के आ रहे हैं तो मैंने चाहा हूँ उन्होंने उनको एक वीडियो के जरिए एक मैसेज दे दूँ एक पैगाम दे दूँ ताकि उनके जो है जो भी क्वेश्चन है उनका आंसर भी मिल जाए और वो परेशान भी ना हो जी हाँ दोस्तों सबसे कॉमन क्वेश्चन जो अब आ रहा है कि भाई सात को टेस्टिंग एजेंसी सेलेक्ट होनी थी क्या बना फिर दूसरा पूछ नहीं हम सुन रहे हैं कि क्या पीटीएस एग्जाम लेगा पी यानी पाकिस्तान टेस्टिंग सर्विस ने एग्जाम लेना है और फिर कह रहे हैं कि क्या पंजाब पुलिस ने एग्जाम लेना है ये दो तीन क्वेश्चन चार हैं तो आपने वीडियो को कम्प्लीट देखना रहे आपके ये तमाम सवाल का जवाब इसी वीडियो में मिल जाएगा लेकिन उससे पहले आपसे छोटी सी गुजारिश है अगर आप मेरे चैनल फिदा जी के यूट्यूब चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि जो भी अपडेट जो इंफॉर्मेशन हो वो मैं आपको बार बार बता सकूं जी हां दोस्तों चलते हैं आज के इस वीडियो की तरफ जी दोस्तों तो ये मैं जो अभी रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ ना ये अभी 8 जुलाई 2021 हज़ार इक्कीस अप्रोक्सीमेटली छः बजे का राउंड अबाउट है तो आप लोगों ने ये टाइम लिखना है इसके मुताबिक मैं न्यूज़ दे रहा हूँ मैं आपको ये पंजाब पुलिस की ऑफिशियल वेबसाइट पे लेके आ गया हूँ और सबसे पहले तो मैं आपको दो सवाल के जवाब इधर बता दूँ बाकी चीज़ें आपको विद प्रूफ बताऊँगा मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे दूँगा आप वहाँ से भी खुद चेक कर सकते हैं दोस्तों सबसे पहले तो क्या टेस्ट कैंसिल हुआ या डिपार्टमेंट खुद ले रहा है ये बिल्कुल गलत है कोई ऐसी न्यूज़ नहीं आई फिर कहते हैं कि जी पी लेगा अभी तक कुछ डिसाइड नहीं हुआ पॉसिबल है पीटीएस ले ले ना ले, लेकिन अभी तक यह फैसला नहीं किया गया कौन सा कौन सी टेस्टिंग एजेंसी ने टेस्ट लेना है अब उसके बाद आगे क्या टेस्टिंग एजेंसी सिलेक्ट हुई है या नहीं हुई ये मैं आपको अभी बताता हूँ हम आगे हैं इधर ऑफिशियल वेबसाइट पे यहाँ पे आप नीचे स्क्रॉल डाउन करके आ जाएं और आपके सामने ये दो चीज़ आएंगी ये हैं एक्टिव टेंडर्स अब यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपको इधर ऑप्शन आ जाएंगे आप इधर देखें यहाँ पर साथ साथ की एजेंसिंग वाला खड़ा है ये वाला अब दूसरी चीज है वो मैं आपको बैग लेके चलता हूं ये देखें यहां ये एक्टिव टेंडर्स में यहां है लास्ट अपडेट खड़ी है अब इसके बाद अगर हम दूसरी जगह पे जाएं पर टेंडर्स में पे ये टेंडर किसी को अलाट तो नहीं हुआ तो यहां पे कोई नहीं है ये छे छे का है इसके बाद टेंडर कोई किसी को अलॉट नहीं किया गया तो ये क्लियर है कि अभी तक टेस्टिंग एजेंसी जो है ये सिलेक्ट नहीं हुई अब कितना टाइम लगेगा कब सिलेक्ट होगी ये बात है कि सात तक बिड सबमिट हो गए हैं अब जो उन्होंने कंपनी जो कमेटी तश्ल दी है तीन लोगों की आई पंजाब ने और वो उनकी सक्रमी करेगी इंटरव्यू लेगी उनको कहेगी कि आप बताएं सेटिस्फाई कि किस तरह आप करें जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट है कि कम रेट पर वो टेस्ट ले यानी स्टूडेंट से फीस कम से कम ले अब जो कम से कम फीस पे और अच्छी क्वालिटी देगा उनको वो सिलेक्ट कर लेंगे और अभी सिलेक्ट करने में कितना टाइम लगेगा ये पॉसिबल है एक दो दिन में हो जाए दस दिन में या इससे कुछ टाइम एक्स्ट्रा भी ले, लेकिन अंदाजा है कि विद इन एट टू टेन डेज टेस्टिंग एजेंसी जो है ये सिलेक्ट हो जाएगी अगर टेस्टिंग एजेंसी आठ से दस दिन में होती है तो अगले फिफ्टीन टू ट्वेंटी डेज ट्वेंटी डेज में टेस्ट हो जाएगा तो इसके अगर आपने फिर भी कोश आपको प्रॉब्लम है कि हमें क्या बनेगा कब पता चलेगा तो मैं आपको वीडियो के जरिए बता दूंगा जिस टाइम टेस्टिंग एजेंसी सिलेक्ट हुई तो कि आज फिलहाल टेस्टिंग एजेंसी सिलेक्ट होगी आपने मेरे चैनल को विजिट करते रहना है तो उम्मीद है दोस्तों आपके सवाल क्लियर होंगे वीडियो आपको पसंद आई जो वीडियो है इसको लाइक जरूर कीजिएगा नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होती है अल्लाफिज़